भाई लोग हम आ गए हैं मन्नत ढाबा। पीछे से हमें लेना था यू टर्न, तो हमने ले लिया सर्विस रोड की तरफ यू टर्न। भाई ये बर्नआउट मार के जो रबड़ बची है ना, ये पन्नी में भर लो, घर पे जाके चिपकाऊंगा मैं। भाई देखो टायर है महंगा, तो ये पन्नी में भर लो, घर पे जाके चिपका लूंगा एलपी से, समझे? सही कह रहे हो ना? पन्नी ला, पन्नी ला, रबड़ जो हुई है वो भर के ले जाऊंगा घर, भाई चिपकाऊंगा, टायर महंगा। घर जाके लेप लगा लेंगे टायर में दोबारा। तो मिलिए हमारे वो वैद जी से। हाँ ये वैद जी भाई लेप लगा के बराबर कर देते हम। भाई सूटा ना है। अच्छा भाई देखो, भाई की फरमाइश आई थी सारे भाइयों की, भाई बर्नआउट मारना। तो भाई बर्नआउट जो है वो फर्स्ट टाइम मारी मैंने अपने भूसा से, वो भी हल्की फुल्की। तो भाई लोग धुआं बहुत ज़्यादा हो गया, लोग परेशान हो गए थे, इस चक्कर में मैंने जो है वो हल्का हाथ रखा। तो मतलब बर्नआउट से क्या होता है भाई, मतलब टायर तो घिसता ही घिसता है, मगर ये है कि थोड़ा सा फन हो जाता है, लोग भी थोड़े से ठीक ठाक हो जाते हैं, चारों तरफ वीडियो। तो हमने जो है वो लंच नहीं, हमने ब्रेकफास्ट वगैरह कर लिया है। देखो 10 आवर से पहले भाई ने बर्नआउट मारी थी, और बर्नआउट इससे भी मारी थी, बर्नआउट उससे मारी थी। ओहो टायर देख रहे हो, एक बार टायर की हालत दिखाता हूँ आपको कैसी हो गई है। ये टायर की हालत देखो। देखो बाकी आप बर्नआउट मुझे बताओ कैसी लगी, हमारी राइड कैसी लगी, और जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो फटाफट सब्सक्राइब कर लो DDR इंडिया को। और तुम्हारे भाई की आईडी आ रही है देखो नीचे, अबे देख तो लो यार, आईडी आ रही है,
जल्दी से मुझे फॉलो करो इंस्टाग्राम पे, इमरान रसूल नाम से मेरी आईडी है। और बूसा की हमारी राइड कैसी लगी आपको, आज की हमारी संडे राइड कैसी थी वो मुझे बताओ। तो अभी फ़िलहाल यहाँ से निकलने का हो रहा है, सारे भाई तैयार हो गए हैं, मतलब यहाँ पे अभी पैकअप चल रहा है, अभी पूरा नहीं हुआ। जब यहाँ से निकलेंगे तो आपको बताएंगे और मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ। जब तक नमस्ते, बाय बाय, आदाब, सत श्री अकाल DDR, मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ।